तो देखो, अगर हम लोग शॉटगन के डैमेज की बात करें तो किसी भी बंदे को किल करने के लिए 2 बॉडी शॉट या फिर एक हेडशॉट की जरूरत पड़ती है। और इसीलिए जब भी आप लोग गन स्किन्स को चूज करो तो कभी भी डबल डैमेज वाले स्किन्स को सिलेक्ट नहीं करना। सिंपली आप लोग वैसे गन स्किन्स को सिलेक्ट करना जिसका रेंज ज्यादा रहे, क्योंकि शॉटगन को हम लोग यूज करते हैं शॉर्ट रेंज पर एंड इसकी रेंज भी काफी कम होती है। और अगर आप लोग चाहो तो फास्ट रिलोड स्पीड वाले गन स्किन को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। स्पेशली मैं M1014 की बात कर रहा हूं।